अगर आपके पास Redmi Poco या Xiaomi का डिवाइस है और इस डिवाइस से दोस्तों अगर आप किसी को कॉल करते हैं या आपके पास कोई इनकमिंग कॉल आता है, देन उसके बाद किसी भी बंदे का अगर आप ऑडियो सुनते हैं या आप कुछ बोलते हैं तो आवाज अगर कट कट के सुनाई देता है, आवाज क्लियर नहीं सुनाई दे रहा है, तो इसको कैसे ठीक कीजिएगा वो मैं आपको इस वीडियो में क्लियर करने वाला हूं। इसके लिए आप क्या करें, मोबाइल के सेटिंग वाले ऑप्शन में जाए, देन आपको यहाँ पे मोबाइल नेटवर्क का ऑप्शन मिलेगा। इस ऑप्शन पे आप यहाँ पे क्लिक करें। क्लिक करने के बाद जो भी सिम लगाया हुआ है उस सिम पे आप यहाँ पे क्लिक कर दे। क्लिक करने के बाद सबसे पहले देखिए यहाँ पे काफी सारे ऑप्शन मिलेंगे, तो यहाँ पे आपको क्या करना है, सबसे पहले यहाँ पे देख लेना है यूज वोल्टी वाला ऑप्शन आपका यहाँ पे इनेबल किया हुआ है कि नहीं किया हुआ है। अगर नहीं किया हुआ है तो इसको इनेबल कर लेना है। इनेबल करने से क्या होगा कि आपको जो वॉइस कॉलिंग है उसमें इंप्रूवमेंट देखने मिलेगा, क्वालिटी काफी इंप्रूव हो जाएगा। दूसरा चीज यहाँ पे मेक कॉल यूजिंग वाईफाई का ऑप्शन मिलेगा। अगर ये ऑप्शन आपका यहाँ पे इनेबल किया रहेगा तो देन यहाँ पे नेटवर्क काम नहीं करता है। जो वाईफाई से दोस्तों जब भी आपका वाईफाई कनेक्ट किया रहेगा तो उससे दोस्तों कॉलिंग होता है, तो वाईफाई का रेंज अगर कम रहता है तो उससे क्या होता है कि आपको आवाज काफी खराब सुनने को मिलता है, कट कट के आवाज सुनने को मिलता है। और इसमें भी आप देखें तो दो ऑप्शन मिलते हैं, वाईफाई का और मोबाइल नेटवर्क का। तो सिंपली क्या करना है, इस ऑप्शन को आपको यहाँ पे बंद कर लेना है। ये बंद करने के बाद आपको सिलेक्ट कैरियर वाला ऑप्शन मिलेगा। अगर ये मैनुअल में सेट किया तो इसको ऑटोमेटिक सेट करें, देन उसके बाद प्रीफेड नेटवर्क वाले ऑप्शन में जाना है। और ये आपका अगर लेट पे सेट किया हुआ है तो इसको आपको 5G वाले ऑप्शन पे सेट कर लेना है। अब दोस्तों जैसे 5G वाले ऑप्शन पे सेट कर लीजिएगा तो सेट करने के बाद आप यहाँ पे देख सकते हैं, आपको 5G जैसे सेट कीजिएगा तो यहाँ पे VoNR वाला ऑप्शन यहाँ पे देखने मिलेगा, जिससे क्या होता है कि ऑडियो की क्वालिटी और काफी इंप्रूव हो जाती है, नेटवर्क काफी ज्यादा इंप्रूव हो जाती है। मतलब अगर नेटवर्क काफी कम आ रहा है तो फिर भी दोस्तों आपको यहाँ पे कॉलिंग काफी अच्छा मिलेगा। तो इस प्रकार से दोस्तों ये 2-3 सेटिंग आप यहाँ पे कर लेते हैं तो जो आपको कॉलिंग में कट कट की आवाज सुनने को मिल रही थी या आपकी जा रही थी तो वो दोस्तों आपको देखने को नहीं मिलेगा। तो दोस्तों वीडियो कैसा लगा हो कमेंट करके जरूर बताएं।